तो आइए शुरू करते हैं आज के मुख्य विषय पर चर्चा। गुरु जी, आज के इस अंक में हम बात करने जा रहे हैं हड्डियों को लेकर। हमारे शरीर का जो आधार है, जो बेस है, वो है हमारी हड्डियां। उसी के बल पर हम खड़े भी रह पाते हैं और जो हमारा शरीर है वो सुदृढ़ बना रहता है। हड्डियों में अक्सर कई प्रकार के विकार होते हैं, लेकिन जो हड्डियों में कड़कड़ाहट होती है, जो जॉइंट्स में एक आवाज आना ऐसा होता है, वो आवाज किस चीज की होती है, क्यों होती है, और क्या वो एक बीमारी है या कोई ऐसा छोटा सा विकार होता है? वो देखिए, घुटनों में कड़कड़ाहट होती है। जब आपका नजला घुटनों के ऊपर जम जाए तो बैठते उठते उसमें कड़कड़ कड़कड़ आवाज आती है और आदमी को चलने फिरने में थोड़ी परेशानी होती है, क्योंकि शरीर का वजन घुटनों पर ही होता है। हाँ, और इसका उपचार आज पूरे संसार के अंदर मेडिकल साइंस में, आयुर्वेद में, यूनानी में, होम्योपैथी में बिल्कुल नहीं है। स्वस्थ विचार में इसका उपचार ऐसे है जैसे दूध में से मक्खी निकालना। अब मैंने एक ही बात शुरू में कही थी कि मूली सोनपरी भी है, मूली हीटर भी है, मूली फ्रिज भी है। ये निर्घंटु में साफ लिखा है। यदि आप मूली 12 महीने खुद अपने घर में उगा सकते हैं, यदि आपका किचन गार्डन है तो उसमें 12 महीने उगा सकते हैं। किचन गार्डन नहीं है तो आप गमले ले, कम से कम गमले की ऊंचाई 1 फुट होनी चाहिए, चौड़ाई उसमें चाहे 6 इंच है चाहे 10 इंच है। हर गमले में 4-4, 5-5 बीज बो दे और गमले में गोबर की खाद और रेता, बस 2 चीजें। अब इसमें नमी रहनी चाहिए, उसमें खुश्की नहीं होनी चाहिए। नमी रहेगी, गर्मियों में छाया होनी चाहिए जहाँ गमला रखना है, और सर्दियों में धूप होनी चाहिए। आपको बाजार से लाने की जरूरत नहीं, आप घर में तैयार कर सकते हैं। 12 महीने तैयार होती है मूली, ये सदाबहार है। मूली का रस आप 20-20 ग्राम सुबह खाली पेट पीते हैं तो घुटने ऐसे खुलते हैं जैसे आपकी तेल निकालने की मशीन ठीक नहीं चल रही है। अब उसने जहाँ पे उसके जोड़ है, जहाँ से वो आपस में घूमती है, वहाँ पे आपने ग्रीस लगा दिया, तेल लगा दिया, बड़े आराम से चलना शुरू हो जाती है। यही घुटनों का है। मूली का रस पीने से वो नजला पिघल जाएगा और घुटनों की कड़क कड़क आवाज बंद हो जाएगी। बिल्कुल गुरु जी, अक्सर इस तरीके का, यानी जब ये कड़कड़ाहट जैसी चीजें अगर होती हैं और इसके लिए टेस्ट कराए जाते हैं, डॉक्टर्स को दिखाया जाता है, तो बड़े से बड़े एक्सपर्ट्स डॉक्टर बहुत सारी ऐसी कुछ चीजें हैं जो बताते हैं टर्म्स। घुटनों की ग्रीस खत्म हो गई है, एक चीज। दूसरा, घुटनों के अंदर जो एक स्मूथनेस होती है वो हड्डियों में प्रॉब्लम आ गई है, घिस गई हैं। क्या है ये सब? ये सब बकवास है जी। ये थ्योरियां पढ़ी है इन्होंने, इनका प्रैक्टिकल नहीं है। मेरा प्रैक्टिकल है जी। जब आदमी हर जगह से कंडम हो जाता है, सब जवाब देते, तब मेरे पास आदमी आता है। आज की बात है जी कि महाराष्ट्र से एक लड़का आया था 33 साल का। उसकी यहाँ पे रीढ़ की हड्डी में ऑपरेशन किया। उसका 2011 में एक्सीडेंट हुआ था। अच्छा। और उस ऑपरेशन करने के बाद उसका नीचे का पोर्शन डेड हो गया। नाड़ी परीक्षण के बाद जब मैंने उसको बताया भैया ऐसी चीज है, और उसके बाद मैंने उसको मालिश का तेल दिया, खाने को दवाई दी और मालिश करवाई, और शाम को कहते ही जो मुझे नीचे सुनगी थी वो सुनगी नहीं रही। अब मेरी नसों में ऐसे महसूस हो रहा है जैसे कीड़ियाँ चल रही हैं। तो मैंने कहा कि देखिए, आप पेन किलर खा के नसों के अंदर जो खून है उसका सर्कुलेशन रोक रहे हैं ताकि आपको दर्द ना महसूस हो। मैं सर्कुलेशन को चलाया है, मैंने उसको बंद नहीं किया। एलोपैथिक में क्या है कि बिच्छू का जहर और कोबरे सांप का जहर केमिकल और मरे हुए जानवरों की हड्डियों का चूरा है। उसके नाम कई रखे हैं,
और उसका टाइम है 2 घंटे, 4 घंटे, 6 घंटे, ज़्यादा ज़्यादा 8 घंटे शरीर को सुन कर सकता है। वो रोग को काट नहीं सकता, और जब तक जिएंगे तब तक दवाई खानी पड़ेगी। परंतु स्वस्थ विचार में सारी उम्र दवाई नहीं खानी पड़ती। किसी को 15 दिन, किसी को महीना, किसी को 1.5, किसी को 2, ज़्यादा 3 महीने। रोग समाप्त हो गए, दवाइयाँ बंद होगी। हाँ, यदि ये लापरवाही करता है, दवाई ढंग से नहीं खाता है, मन माने तरीके से खाता है, तो चाहे साल भर भी लगा रहे, परंतु रोग कट जाता है, रोग ठीक हो जाता है। हाँ, आज मुझे ना तो MRI देखता हूँ मैं, न CT स्कैन, एक्सरा, अल्ट्रासाउंड, ECG, सोनोग्राफी, कुछ नहीं। जब रोगी 12 घंटे खाली पेट और यहाँ से नाड़ी परीक्षण किया, मैं बोलूँगा कि आपको ये बीमारी इतने साल पुरानी है और ऐसे ऐसे है। जब रोगी अपने मुंह से कहते हैं हाँ ये तकलीफ है, भैया ये दवाई है टेस्टिंग के लिए, ये लो, और आज ही मुझे 20% आराम चाहिए। जब उसको दवाई खाने के बाद, एका करने के बाद उसको आराम मिलता है तो दवाई लेके जाता है। और जो पैसे लेके नहीं आता है, फ्री में तो यहाँ दवाई देते नहीं, वो हफ्ता 10 दिन बाद आके दवाई लेके पूर्ण रूप से स्वस्थ होकर अपने इंटरव्यू दे रहा है। मेरे पास वही मरीज ज़्यादा आता है जो सब जगह इलाज करा के थक जाता है। क्योंकि मैं नाड़ी वैद्य हूँ, मैं जड़ी बूटियों से इलाज करता हूँ, कोई केमिकल नहीं प्रयोग करता। और मुझे 10,000 जड़ी बूटियों को पहचाना जिनसे मैं दवाइयाँ बनाता हूँ, और मेरी अपनी फार्मेसी दवाइयाँ बनाने के, दवाइयाँ रजिस्टर्ड है, पेटेंट है, इनका साइड इफेक्ट कोई नहीं है।